भैया हो गए 50 रुपए। पैसा आ गए रे? हाँ आ गए। तो बोला क्यों नहीं? तो बोल रहा हूँ ना, सांस तो लेने दे। अबे टाइम पे बोला कर। मैं पेटीएम का पर है आपका। अबे अंधे, दिख नहीं रहा क्या? साले सामने ही तो खड़ा हूँ, अंधे लोल। ये तमीज है बात करने की कस्टमर से। सॉरी। हो गया भैया। पेटीएम पर 69 रुपए प्राप्त हुए। अरे भैया कितना झूठ बोल रही है आपकी मशीन। मैंने 69 रुपीज करे और ये 69 बोल रही है। अबे अंग्रेज की औलाद, 69 का मतलब ही 69 होता है। तमीज मशीन। तेरे को कितनी बार समझाया, कस्टमर भगवान का रूप होता है, तमीज से बात करा कर उनसे। भैया पेमेंट कर दी, आपकी मशीन कुछ बोल ही नहीं रही है। 1 मिनट। पेटीएम पर 30 रुपए प्राप्त हुए। भैया हो गया पेमेंट। ठीक है भैया। अरे मालिक रोको, उसको पेमेंट नहीं आया। ओए इधर आ। क्या हो गया? तेरा